दोस्तों आज हमारे पास सैमसंग का डबल डोर फ्रिज आया है इन्वर्टर मॉडल। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये प्रॉपर कूलिंग नहीं दे रही, तो हमने इसको चेक करते हैं कि इसका क्या प्रॉब्लम है। तो हमने इसे बाहर निकाला है चेक करने के लिए। तो दोस्तों इसका देखिए हमें प्रॉब्लम लीकेज का मिला है, जो कैपिलरी के पास में ये देखिए यहाँ से लीकेज। तो अभी हम इसको रिपेयर करेंगे और हमारा फ्रिज का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।